वालेकुम। क्या नाम है बच्ची का? रुमैसा। कितनी उम्र है इसकी? 4 साल है। क्या हुआ इसको? नजला जुकाम खांसी हुई है। कब से है? 2-3 दिन से है। खांसी कब से है? बुखार तो नहीं हुआ साथ में? तो बाहर की गंदी चीजें तो नहीं खाती? खा लेती है। क्या खाया था इसने? हाँ करो। तो बहुत ज्यादा हुआ है इसका। सारा नाक खराब हुआ हुआ है। ठीक ही नहीं होता नजला। अच्छा, इसको ठंडी खट्टी चीजें रखोगे ना फिर ठीक होना है इसने। मुंह खोलो जरा। गला सारा खराब हुआ पड़ा है पीछे से। लंबा सांस लो भैया। दोबारा लो। छाती तो इतनी खराब नहीं है लेकिन गला बहुत ज्यादा खराब है इसका। इस बच्ची को ना ठंडी खट्टी चीजें नहीं देनी है, ठीक है? रात को गरम गरम सेवियां या कस्टर्ड सा बना कर देना है, ठीक है ना? सुबह अंडा उबाल कर देना है, ठीक है? साथ में गरम दूध दें इसको। ये दवाई लिख के दी है, दवाई देनी है, 5 दिन देनी है, इंशाल्लाह बेहतर हो जाएगा। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम डॉक्टर अब्दुल समद राव है। ब्राइट होप फाउंडेशन के ताउन से एक छोटी सी वीडियो बनाने का मकसद थोड़ी सी आगाही देना था। जैसे कि मौसम तब्दील हो रहा है और अब जैसे मौसम तब्दील हो रहा है और साथ साथ ठंड आ रही है, तो इसके साथ बच्चों में आजकल नज़ला ज़ुकाम खांसी बहुत ज़्यादा कॉमन है। तो इससे बचाव के लिए थोड़ी सी वीडियोस बनानी थी। इसका मेन मकसद ही यही था कि आप लोग जो बच्चों को अब बाहर की चीज़ें और स्पेशली ठंडा पानी, तो ये आइसक्रीम वगैरह, इन चीज़ों से परहेज करवाएं बच्चों का। और बच्चों को जो है घर की बनी हुई चीज़ें दें। घर को अब जो है गर्म मशरूबात, गर्म दूध, और बच्चों को यखनी सूप वगैरह इस तरह की चीज़ें दें ताकि मसला जो है बच्चे जो है ये सीजनल, ये जो फ्लू है, ये खांसी है, ये नज़ला ज़ुकाम है, इससे महफूज रहें और बच्चे कम से कम बीमार हों। शुक्रिया।